سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت، سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت، سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم، نستغفر الله العظيم ونتوب إليه، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم، اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير وإليك النشور، اللهم بك صلينا وبك ركعنا وبك سجدنا، لا إله إلا أنت، اللهم ما أصبح بي أو بأحد من خلقك من نعمة فمنك وحدك لا شريك لك، ولك الحمد ولك الشكر، الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه، الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد، ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين، إمام الأنبياء والمرسلين، قائد الغر المحجلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا، أما بعد، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أجمع، اللهم صل على سيدنا محمد أفضل صلواتك وأشرف صلواتك بعدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون، وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين، وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. بزرگان محترم، عزیز دوست بھائیو، آج ماشاء اللہ سنڈے کا دن ہے اور مدرسے کے بچے سنڈے کو عمومی طور پر یہاں فجر کی نماز ادا کرتے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان بچوں کو اور ان کے والدین کو اور مسجد کے تمام مصلیوں کو بلکہ پوری امت کو دین کا صحیح غم نصیب فرمائے، دین کا صحیح درد نصیب فرمائے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صحیح معرفت اور اللہ جل جلالہ و منوالہ کی محبت اور اللہ جل جلالہ و منوالہ کی خشیت و تقویٰ، اور اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جن کی برکت سے یہ سب نعمتیں ہم کو ملی ہیں، اللہ کی معرفت آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ذریعے ہم کو ملی، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کیسے کیسے قربانیاں اور کیسے کیسے مجاہدے فرما کر الحمدللہ یہ اللہ کا پیغام ہم تک پہنچایا ہے، اور قیامت تک اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا یہ پیغام انشاءاللہ باقی رہے گا، اس لیے کہ یہ قرآن جو ہے اللہ کا نازل کیا ہوا ہے، اور رب ذو الجلال نے اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، ذکر سے مراد یہاں وہ قرآن پاک ہے، کہ ہم نے قرآن پاک کو نازل کیا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی نے اس دین کی حفاظت کا وعدہ فرمایا ہے، یہاں قرآن کی حفاظت کا وعدہ ہے، مگر علماء نے بیان فرمایا ہے کہ قرآن کے ضمن کے اندر قرآن سے متعلق جتنی چیزیں ہیں، قرآن کے بعد سب سے بڑی چیز احادیث مبارکہ ہے، اس لیے کہ یہ احادیث مبارکہ جو ہے نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی پوری زندگی اپنے اقوال مبارکہ سے اور اپنے اعمال مبارکہ سے قرآن پاک ہی کی وضاحت فرماتے رہے، قرآن پاک ہی کی تفسیر فرماتے رہے، قرآن پاک کیا چاہتا ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کیسے ہیں، اللہ
के ऐसे कुदरत और ज़बरदस्त ताकत वाले हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला वसल्लम ने अपनी पूरी ज़िंदगी में इसी को बयान फरमाया है और अमली तरीक़े से कुरान मजीद को दुनिया के सामने पेश फरमाया है। अगर कुरान मजीद को किसी की ज़िंदगी में मुकम्मल तरीक़े से देखना अमलन, कुरान मजीद का एक एक हुक्म, कुरान मजीद के अंदर अल्लाह की जो मारफत है, एक एक मारफत की बातें अगर किसी की ज़िंदगी में देखना हो, तो आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से बढ़कर कोई दुनिया में शख्सियत नहीं है कि जिनकी ज़िंदगी में कुरान मजीद पूरा का पूरा अमली तरीक़े से था। इसलिए हमारे क़ारी तैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि दो कुरान, दो कुरान कैसे, तो कुरान तो एक ही है। फरमाया करते थे कि दो कुरान का मतलब ये है, एक कुरान तो वह है जो हमारे हाथ में होता है, हम तिलावत के लिए लेकर बैठते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह उसमें सूरह फातिहा से लेकर सूरह बन्ना से पूरा कुरान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर जो अल्लाह ने नाजिल फरमाया था, अल्लाह ही की हिफाजत के वादे की बुनियाद के बाद आज 1443 चल रहा है। इंशाअल्लाह पूरे यकीन के साथ ईमान वाला कह सकता है कि ये वही कुरान है जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़िंदगी में आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया गया था। इसमें एक लफ्ज़ की तब्दीली नहीं हुई है, एक लफ्ज़ की तब्दीली नहीं हुई। अगर किसी ने कोशिश भी की है तो अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह वो कामयाब नहीं हो सका। और रब्बुल जलाल ने हिफाजत के जो वादा फरमाया है आज तक महफूज है। ज़रा भी कुरान में किसी ने तब्दीली करने की कोशिश की और अच्छे लिबादा पहना कर उसको लोगों के सामने पेश किया, बड़ा खूबसूरत बनाकर, लेकिन अंदर एक लफ्ज़ की कमी है, अल्लाह सुब्हान तआला ने उसको ज़ाहिर फरमा दिया। उलमा की नज़र वहाँ तक पहुँच गई कि कुरान देखने में तो बड़ा छपा, अच्छा छपा हुआ है और बड़ा उम्दा है, इसकी जिल्द भी बड़ी अच्छी है, प्रिंटिंग भी बड़ी अच्छी है, कागज़ भी बड़ा अच्छा है, लेकिन ये है अंदर ये कमी है, इसके अंदर ये तगय्युर किया गया है। उम्मत में अल्हम्दुलिल्लाह वो कुरान फैला नहीं, अल्लाह के फजल करम से फैलाने की कोशिश की गई, लेकिन उलमा की बर वक्त और हफाज़ कुरान की बर वक्त अल्लाह के तरफ से जो उनकी रहनुमाई हुई, इस रहनुमाई की बरकत से वो गलती और मिस्टेक और उसके पीछे जो स्कीम थी पकड़ी गई और रब्बुल जलाल ने दुनिया वालों के सामने जाहिर कर दिया कि ये गलती भी अल्लाह को बर्दाश्त नहीं, ये तब्दीली भी बर्दाश्त नहीं, और ये कुरान बेआइन ही महफूज रहेगा और महफूज है इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह। तो बहरहाल ये कुरान पाक आप सल्लल्लाहु तआला से नाजिल किया गया, ये कुरान वो है जो हमारे हाथों में होता है, जिसकी हम तिलावत करते हैं। अल्लाह हम सबको कबूल फरमाए। ये बच्चे कुरान मजीद पढ़ रहे हैं, बहुत से इनमें हाफिज भी हो रहे हैं। अल्लाह ताला ने हिफाज़ कुरान के सीनों को यही कुरान मजीद की हिफाजत के ज़रिए के तौर पर इन बच्चों के सीनों को कबूल मुंतखब फरमाया है। इन बच्चों के सीनों को अल्लाह ताला ने मुंतखब सिलेक्शन फरमाया है कि छोटे छोटे बच्चे हैं, कि इन छोटे छोटे बच्चों के सीनों के अंदर अल्लाह सुब्हान तआला कुरान पाक के अल्फाज महफूज फरमा रहे हैं, और ये छोटे छोटे बच्चे माशाल्लाह दुनिया में हज़ारों की तादाद में अल्हम्दुलिल्लाह हफाज़ कुरान मौजूद हैं। तो एक कुरान वह है जो हमारे हाथ में है, और एक कुरान हज़रत क़ारी तैयब साहब रहमतुल्लाह फरमाया करते थे कि अमली तरीक़े से देखना हो तो वह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़ात है, कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़ात के अंदर ये कुरान पूरा का पूरा अमलन मौजूद है। लिहाजा दोस्त बुजुर्गों, ये कुरान मजीद और ये दीन अल्लाह सुब्हान व तआला ने इसके हिफाजत का वादा फरमाया है, और कुरान मजीद से मुतालिक जितने उलूम हैं उसमें सबसे पहला इल्म अहादीस है। हदीस कुरान पाक की तशरीह है और कुरान पाक की तफसीर है, और फिर कुरान पाक की हिफाजत के लिए पूरे दीन की हिफाजत का अल्लाह ने वादा फरमाया है। लिहाजा इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून में कुरान पाक की हिफाजत की वादे के साथ पूरे दीन की हिफाजत, तो अल्हम्दुलिल्लाह आज पूरा दीन महफूज है, कुरान पाक भी महफूज है, अहादीस का ज़ख़ीरा भी महफूज है, अइम्मा मुज्तहिदीन ने कुरान हदीस को सामने रखकर जो मसाइल मुस्तनबत फरमाया वो भी महफूज है। तो बहरहाल ये हमारी बहुत बड़ी सआदतमंदी है कि अब हमारा ताल्लुक़ कुरान से हो, हमारा ताल्लुक़ नबी करीम सल्लल्लाहु तआला वसल्लम की मुबारक ज़िंदगी से हो, और नबी करीम सल्लल्लाहु तआला वसल्लम की मेहनत से और आपके सोहबत की बरकत से हजरात सहाबा की जो मुबारक जमात तैयार हुई है, कि एक एक सहाबी के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरे सहाबा जो हैं सितारों के मानिंद हैं, फबी अय्युहुम इहतदैतुम, इनमें से तुम जिनकी भी इक्तदा करोगे हिदायत पालोगे।
इससे हमारे लिए अब निजात के लिए और हमारे ज़िंदगियों में, हमारे घरों में, हमारी मस्जिदों में और हमारे पूरे माशरे के अंदर, पूरी दुनिया के अंदर दीन ज़िंदा रहे, ज़रूरी है कि हमारा ताल्लुक़ कुरान मजीद से हो, ज़रूरी है कि हमारा ताल्लुक़ नबी करीम सल्लल्लाहु तआला वसल्लम की हयात मुबारक से हो, और नबी करीम सल्लल्लाहु तआला वसल्लम की तैयार करदा जो हजरात सहाबा की मुबारक जमात है, उन हजरात सहाबा की मुबारक जमात से हो, नबी करीम सल्लल्लाहु की सीरत के भी हम मुताला करने वाले हों, हजरात सहाबा की ज़िंदगियों को भी पढ़ने वाले हों। अल्लाह की कसम, अगर हमारे सामने नबी करीम सल्लल्लाहु की सीरत मुबारक आ जाए और हजरात सहाबा की मुकद्दस ज़िंदगी आ जाए, यकीनन यकीनन इंशाअल्लाह वो माशरा जो हजरत पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़िंदगी के अंदर मस्जिद नबवी का था, मस्जिद मुनव्वरा का था, हमारे मस्जिदों के अंदर भी, हमारे घरों के अंदर भी माशरा आ सकता है। लेकिन शर्त यह है कि अमल हो, अमल हो, मुज़ाकरे हों और मुज़ाकरे के साथ अमल हो, कुरान पाक की तालीम हो और कुरान पाक की तालीम के ऊपर अमल हो, अहादीस मुबारक हो और अहादीस मुबारक के ऊपर अमल हो, नबी करीम सल्लल्लाहु तआला की सीरत मुबारक, आपके अखलाक अजीमा का तज़किरा हो रहा हो और फिर बाकायदा मैं और आप कोशिश कर रहे हों कि हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु तआला वसल्लम की एक एक सुन्नत मेरी ज़िंदगी में आ जाए, एक एक अखलाक अजीमा मेरी ज़िंदगी में पैदा हो जाए, फिर हजरात सहाबा की मुबारक ज़िंदगियों के हालात हम पढ़ रहे हों, उन हजरात सहाबा ने कैसे कैसे कुर्बानियाँ दी हैं, अपने अपने बच्चों को किस तरीक़े से दीन के लिए कुर्बान किया है, अपनी ज़ातों को कुर्बान किया है। सच तो ये है कि ये गुलिस्तान इस्लाम, ये इस्लाम का जो बाग है सिर्फ पानी से नहीं सींचा गया है, इसकी बेखो बुनियाद, इसकी बेख में और इसकी जड़ों के अंदर पानी नहीं है सिर्फ, बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की ज़बरदस्त कुर्बानियाँ हैं। हज के अंदर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के दंदान मुबारक शहीद हुए हैं, आप सल्लल्लाहु तआला का मुबारक खून इसके अंदर है, ताइफ के मैदान के अंदर, ताइफ के जब आप तशरीफ़ ले गए और वहाँ नबी करीम सल्लल्लाहु तआला वसल्लम को पर जो जुल्म किया गया और आपके ऊपर पत्थर बरसाए गए, हत्या कि आपके जिस्म मुबारक से खून निकला, आपकी नाल मुबारक खून से तर हो गई, ये हालत है इस दीन इस्लाम के पीछे, और ये कुर्बानियाँ हैं नबी करीम सल्लल्लाहु वसल्लम की। और फिर उसके बाद हजरात सहाबा ने जो कुर्बानियाँ पेश की है ग़ज़वे अहद के अंदर, एक मतलब हाकिम अख्तर साहब रहमतुल्लाह अलैह बयान फरमा रहे थे, उनके बयान मौजूद हैं, फरमा रहे थे ग़ज़वे जबल अहद है और हजरात 70 हजरात सहाबा शहदा की वहाँ कब्र है, फरमाया कि ये वो 70 सहाबा हैं कि जिन्होंने इस्लाम के लिए अपना खून बहाया है, और ये 70 सहाबा की कब्र यहाँ मौजूद हैं। लिहाजा दोस्तों बुजुर्गों, गुलिस्तान इस्लाम सिर्फ पसीनों से और पानी से नहीं सींचा गया है, बल्कि इसके पीछे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बरदस्त कुर्बानियाँ हैं, आंसू मुबारक बहे हैं, खून मुबारक बहा है, और हजरत साहब ने अपनी जान कुर्बान फरमाई है, उसकी बरकत से अल्हम्दुलिल्लाह ये दीन आज तक महफूज चला आ रहा है। अल्लाह सुब्हानहु व तआला हम सबको इन बातों के ऊपर गौर करने की, तवज्जो करने की तौफीक अता फरमाए। इसलिए दोस्तों बुजुर्गों, दीन की मोहब्बत और शरीयत के एहतराम हमारे दिल में पैदा होना चाहिए, अल्लाह की मोहब्बत हमारे अंदर आनी चाहिए, अल्लाह की खशियत हमारे अंदर आनी चाहिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक ज़िंदगी हमारी ज़िंदगी में आना चाहिए, हजरत सहाबा की मुकद्दस ज़िंदगियों के हालात हम पढ़ने चाहिए। लिहाजा घरों के अंदर हम अपने बच्चों के सामने मस्जिदों में आते हैं, माशाल्लाह मस्जिदों में मुज़ाकरे होते हैं, घरों के अंदर ये मुज़ाकरे हों, घरों के अंदर सीरत मुबारक पढ़ी जा रही हो, कुरान के हलक़े बने हुए हों और सीरत के हलक़े बने हुए हों और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक के हलक़े बने हुए हों, और फिर सुन्नतों का मुज़ाकरा हो रहा हो, घरों के अंदर सुन्नतों का हया हो रहा हो, अदब सिखाया जा रहा हो, और हर चीज़ का अदब, खाने पीने का अदब, कपड़े पहनने का अदब, छोटे बड़ों का अदब, छोटों के साथ किस तरीके से शफ़क़त का मामला किया जाए और छोटों के दिलों के अंदर बड़ों का किस तरीके से एहतराम पैदा किया जाए, बड़ों की किस तरीके से इज्जत किया करना चाहिए, जो हजरात सहाबा का माशरा था, फिर उसके बाद ये माशरा मुंतकिल होते होते आज तक हमारे ज़माने तक आया है, वो माशरा हमारी ज़िंदगी में, हमारे घरों में, हमारे मस्जिदों में, हमारे मदरसों में ज़िंदा होगा, तो इंशाल्लाह ये बच्चे, फिर ये बच्चे नहीं होंगे बल्कि आइंदा मुस्तकबिल के मस्जिदों के आबाद करने वाले होंगे, और यही मस्जिदों के आबाद करने वाले हैं। इन बच्चों का कनेक्शन और ताल्लुक सही माना में मस्जिदों से पैदा होगा और ये बच्चे मस्जिदों में अपने शौक़ से आने वाले होंगे। एक तो ये है कि माँ बाप कहते हैं, उनकी भी जिम्मेदारी है माँ बाप की भी कि बच्चों को मस्जिद में लाएँ, घरों के अंदर माहौल पैदा करें, लेकिन मौलाना अबरार साहब हरदूर रहमतुल्लाह फरमाया करते थे कि सिर्फ 2-3 मरतबा टाइम नमाज के लिए आ जाना या 1-2 दिन नमाज के लिए आ जाना
ये काफ़ी नहीं है, इससे उनकी ज़िंदगी में दीन नहीं आएगा। उनके अंदर अल्लाह की ऐसी मोहब्बत का नशा पिला दिया जाए कि वो फिर उस नशे की बरकत से खुद ब खुद मस्जिद में आने वाले हो जाए, खुद ब खुद अंदर उनके दिल में ऐसी अल्लाह की मोहब्बत, दीन का ऐसा एहतराम, आखिरत की ऐसी फिक्र, जन्नत का ऐसा शौक़ पैदा हो चुका हो बच्चों के दिलों में कि फिर उनको कहना नहीं पड़ा कि मस्जिद में जाना है, फिर उनको कहना नहीं पड़ा कि नमाज़ पढ़ना है। उनके अंदर नमाज ऐसी रच और बस जाए, दीन की मोहब्बत, सुन्नत की मोहब्बत ऐसी पैदा हो जाए कि कहे बगैर वो अमल करने वाले बन जाए। जैसे माशाल्लाह आप हजरत तशरीफ लाए, आपको किसने कहा है? खुद अपने शौक़ से आए, खुद अपनी फिक्र से आए हैं, अपनी आखिरत को और अपने कब्र को सामने रखकर आए हैं। अल्लाह करे इन बच्चों के दिलों में ये मोहब्बत पैदा हो, अल्लाह करे इन बच्चों के दिलों के अंदर दीन का एहतराम पैदा हो, अल्लाह की मार्फत पैदा हो कि फिर वो अपनी मोहब्बत से मस्जिदों में आए और मस्जिदों में आकर अच्छी नमाज़ पढ़ने की कोशिश करें, मस्जिदों में आकर अल्लाह के सामने सिर्फ अप डाउन न करने वाले हों बल्कि मोहब्बत के साथ खड़े होकर बेहतरीन क्वालिटी वाली नमाज हो, क्वालिटी वाला जिक्र हो, क्वालिटी वाला कुरान पाक की तिलावत हो, सिफात वाले अमाल हो और सिफात वाले उनकी ज़िंदगियाँ बन रही हो, ईमान की सिफात उनके अंदर आ रही हो। अल्लाह करे ऐसी तरबियत हम उनकी करें, और ये बाकायदा हमारी जिम्मेदारी है, माँ बाप की जिम्मेदारी है, मदरसे में पढ़ने वाले और पढ़ाने वाले असातिदा की जिम्मेदारी है कि वो बच्चों के ऊपर ऐसी मेहनत करें, ऐसी उनकी तरबियत करें कि ये दीन उनकी ज़िंदगी में इस तरीके से ज़िंदा हो कि वो खुद ब खुद मस्जिदों में अपने शौक़ से आने वाले हों। जिस तरीके से वो अपने शौक़ से खाते हैं, पीते हैं, फुटबॉल खेलते हैं और दूसरे एंजॉय के काम करते हैं, उनके दिलों के अंदर ऐसी मोहब्बत और मस्जिदों से ऐसा ताल्लुक़ और ऐसा कनेक्शन पैदा हो जाए कि वो अपने शौक़ से मस्जिद में आए, अपने शौक़ से कुरान पाक की तिलावत करने वाले हों और अपने शौक़ से सुन्नतों को तलाश करने वाले हों कि हर चीज़ के अंदर सुन्नत क्या है, हमारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत क्या है, हजरात साहबा किस तरीके से चले हैं। अल्लाह करे ऐसी तरबियत हमारे मदरसों में हो, हमारे घरों में हो, मस्जिदों के अंदर हो और अल्लाह के दीन के रास्ते में निकलते हैं तो वहाँ पर हो। गर्ज़ ये कि ये तरबियत बहुत ज़रूरी है, तालीम और तरबियत, तालीम और तरबियत दोनों चीज़ें कम्बाइन हैं, दोनों चीज़ें होना ज़रूरी है, तालीम भी हो उसके साथ तरबियत भी हो, तालीम हो तरबियत ना हो तो फिर ये काम नहीं। लिहाजा तरबियत और तालीम दोनों चीज़ों हों, जो पढ़ रहे हों, तरबियत का मतलब यही होता है कि जो पढ़ रहे हों अमली तौर पर उनकी ज़िंदगी में हो, जो दुआएं याद कर रहे हों बाकायदा अमली तरीक़े से वो दुआएं मौके पर पढ़ भी रहे हों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक का तज़किरा हो रहा हो और बाकायदा वो सुन्नत मुबारक उनकी ज़िंदगियों में शौक़ के साथ हो और अज़मत के साथ हो। अल्लाह पाक इन बातों की बरकत से मेरे ज़िंदगी में भी, आप हज़ार की ज़िंदगी में भी और इन बच्चों की ज़िंदगी में भी और इनके घरों में, इनके माँ बाप के और पूरी उम्मत की ज़िंदगियों में और उम्मत के हर हर घर के अंदर ये माहौल अल्लाह पैदा फरमाए, हर मस्जिद के अंदर अल्लाह पाक ये माहौल पैदा फरमाए। और रब्बे ज़ुल-जलाल ये बच्चे, ये नौजवान यकीनन यकीनन इनके ऊपर मेहनत की जाए और इनको अल्लाह से मोहब्बत, इनके दिलों में अल्लाह की मोहब्बत पैदा की जाए, तो बस यही हमारे लिए आखिरत का सरमाया भी है और इन मस्जिदों के आबाद करने वाले यही बच्चे होंगे और आइंदा चलकर यही बच्चे मस्जिदों को इंशाल्लाह आबाद करने वाले बनेंगे। लेकिन शर्त यह है कि हमको उनकी तरबियत की फ़िक्र हो, उनके दीन की फ़िक्र हो, उनके कुरान की फ़िक्र हो और अल्लाह के साथ उनकी मोहब्बत और उनकी खशियत की फ़िक्र हो। ये फ़िक्र हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है। इस फ़िक्र के बगैर अगर हम बेफिक्री में ज़िंदगी गुजारेंगे ये हमारे लिए बहुत ख़तरनाक है। अल्लाह पाक मुझको भी और आपको भी सही माना के अंदर दीन की सही फ़िक्र नसीब फरमाए, दीन के मिटने का सही गम नसीब फरमाए और दीन के अहया की, सुन्नतों के अहया की, ज़िंदा होने की जितनी मेहनत हो रही है अल्लाह सुभान व तआला उन तमाम मेहनतों को बार आवर फरमाए, मेहनत करने वालों को भी कबूल फरमाए और रब्बे ज़ुल-जलाल दीन की भी अल्लाह हिफाजत फरमाए। बेशक दीन तो यकीन महफूज रहेगा, अलबत्ता हमारा उसके साथ ताल्लुक़ हो जाए इसकी ज़रूरत है। अल्लाह ताला मुझको और आपको और पूरी उम्मत को अपने फजल करम से इन बातों पर तवज्जो देने की और इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। سبحان الله بحمده سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.